भैया, मेरा क्लीन सिटी वाला ट्रक देखो ना, कितना गंदा हो गया है। अब ये किसी को साफ कैसे करेगा? पीहू, जो शहर को साफ करता है वो खुद गंदा हो जाए तो क्या उसे छोड़ देना चाहिए? लेकिन सब तो अब इसे बेकार कह रहे हैं। तो क्या हुआ, किसी ने इसे प्यार नहीं दिया? चलो हम देते हैं। भैया, अब तो ये पहले से भी ज्यादा प्यारा लग रहा है। अब ये फिर से शहर को साफ करेगा। हाँ, लेकिन एक शर्त है। क्या? जो भी ये वीडियो देख रहा है, लाइक करे, सब्सक्राइब करे और कमेंट में लिखे फॉर क्लीन सिटी हार्ट। अब ये ट्रक फिर से चलेगा या नहीं, ये आप सबके प्यार पर है। इस वीडियो को शेयर करो अपने भाई बहन के साथ। सब्सक्राइब जरूर करना। फिर से मिलेंगे, पार्ट 2 जरूर देखना। सब्सक्राइब करो, कुछ बड़ा आने वाला है।